एमपी के बिटल डिस्ट्रिक्ट में बच्चों के पढ़ाई करने के लिए एक भी स्कूल नहीं था। ये देखकर अब्दुल नईम नाम की एक आदमी ने अपनी जिंदगी का पूरे कमाई लगा दी। गांव वालों से परमिशन लिया, पंचायत से एनओसी भी ले लिया और अपनी जमीन पर एक स्कूल बना दिया। लेकिन फिर क्या हुआ, कुछ लोगों ने अफवाह फैला दी और इलीगल मदरसा के नाम पर एक कंप्लेन दर्ज किया और हमारी सरकार ने बिना सोच समझकर उस पर बुलडोजर चला दिया गया। और ये सब उन देश में हो रही है जहाँ पिछले 11 साल में 9,000 से भी ज्यादा स्कूल बंद हो चुका है। मतलब ना सरकार स्कूल बनाएगी ना किसी को बनाने देगी। और लास्ट में यही कहना चाहती हूँ कि जिस देश में स्कूल को गिरा दिया जाता है और नफरत को सर्टिफिकेट मिलता है, वहाँ फ्यूचर कैसे बनेगा। तो सोचो और साथ बोलना बंद मत करो। धन्यवाद।